Hi everyone, how have you been? I hope that you're doing great. I hope that you all are in good spirits. Welcome to the very session. This is your English educator, Nidhi Arora. And good evening to all of you all. I hope I'm live and audible. I hope that you all can hear me and see me pretty loud and clear, just so we would start the show, okay? With that said, let me just sprinkle a bit on today's topic, as today's session is going to be a very interesting and a very intriguing one. You'll get to know of the insights of English language, okay? So, aaj ka jo hamara topic hai na beta, that is profoundly and highly, largely based out on spoken English, okay? तो हम जो है स्पोकन इंग्लिश का ये मान लो कि बेस सेटअप करने वाले हैं एंड वील यू नो गेट द हैंग ऑफ इट इन अ बिट. ऑब्वियसली वी विल टॉक एनीथिंग एंड एवरीथिंग अंडर द स्काई विच अक्यूमुलेट्स इंग्लिश स्पीकिंग इन इटसेल्फ विद इन इटसेल्फ. ओके, लेट्स जस्ट जॉइन इन the show, join in the session quickly and do hit the like button. Do like this session only once, okay? Do not like the session twice, otherwise like it'll get unliked, you know, for obvious reasons. So just quickly do it, share this session with as much people, as many fellow mates of yours as you can, and then we begin, okay? Let me just address you as to who all have joined in the session. I humbly request you guys that do show your presence, show some love to this, you know, newly born. We would grow together, we would emerge together all the more. Alrighty, I think that's enough for the starters. And in case like this is my first day on an Academy Scholar, so it does become of me, however, to introduce myself to you. So all I'd ask you for now, for the time being, is to have, you know, grab a cup of coffee, sit back, relax, and listen to me for a while, okay? Because listening will totally do your tad bits. Therefore, I'm going to introduce myself to you in the meanwhile, just so we could get comfortable with each other. And I'm also going to, you know, I am looking forward to hearing from you as well, from the other side as well, behind the screen, whatsoever and whatsoever is going on. And whosoever you are, I would love to hear from the other side, okay? So what I was saying is, my name is Nidhi Arora, as I've already mentioned my name. So some of you might have already, you know, learnt about me. But just in case if you don't already know, just understand this newly faced educator of yours for a bit, okay? So, and I'm your English educator, as I was saying. Apart from my name, I do possess some qualifications because earlier I was working with An Academy only, but on schools UP board I was teaching, and on Class Apart I still do take sessions there. Alright, so when it comes to my teaching experience, then I have been in EdTech space, I've been in online space for about more than 3 years now, and in all of my years of experience in teaching, I have successfully mentored / coached more than 5,000 students till date who were / are primarily NDA and SSC aspirants. So some of them were adults for obvious reasons. I have largely sat with them and, you know, guide them through their vocab section and their verbal ability portion. Not just that, if you think that if you're doubtful or skeptical about your examination point of view, then you must understand that you guys are in absolute safe hands, because I've previously taught CBSE, I've previously dealt with CBSE and state board aspirants as well, and I still am, you know, have been dealing with the same. They were as notorious as you are, and the students. So when it comes to state board, I have largely dealt with tier 2 and tier 3 startup society. So for the ones who think them of to be not so elitist portion, not so elitist genre of the CBSE category, you guys must understand that the medium we use in this very, in these very sessions, in my sessions in particular, would be English only, okay? We will be having, you know, proficiency in Hindi as well as in English in order to understand this language English,
Alrighty. So any anxieties attributed towards your English language, or maybe muddleness that you may be having in your puzzled heads, it'll get eradicated and rectified. Okay, with the passage of time, of course, as with time when we get to know each other. All the more when it comes to my own self. Now let's just like, enough is enough about you. Let's just dive into my genre, my accolades, and my past, achievements or accomplishments, so to speak. Because why not? I mean, I love to sing my own praises. No, I'm just kidding. So when it comes to my own self, then I must tell you, like, you should be aware of what am I up to and what I have been up to, basically. So I'm an Inspire scholar, a NET LS qualified, and I've written GMAT as well. When it comes to my educational background and my qualifications, then I'm a graduate and a postgraduate in chemistry. Okay, I pursued my graduation in chemistry from Hansraj College, Delhi University, and my post graduation has been pursued from Jamia. That's pretty much about my self introduction, about myself, and about, yeah, more or less about myself only. In case if you want to know more about the insights, kindly stick by the session and we begin the show now. Okay, now let me just walk you through around some of the latest features and fundamental features on Unacademy. Alrighty, first things first, what you're supposed to do is, bacha, basically, aapne jo hai Unacademy Scholars channel ko, Telegram channel ko fadavad se join karna hai, okay? What is this channel by, basically? It's a very intimate and a very little community wherein we connect to each other all the more. Ye jo iska link hai na description box mein, say, you can just avail it, you can just check that out and tap on the link and get yourselves enrolled and joined. There is no charge that this group asks you to pay. The group joining is absolutely for free, and all the amenities associated or attached to it are also free. Don't you worry at all. Now, what is the advantage of this group over all other social media platforms of Unacademy? I'll just tell you. Okay, now listen to me now. Okay, listen to me very carefully for 2 minutes or so. Okay, ye wala jo hai, pay attention. Beta, ye jo group hai na, isme, what are the nuances attached to it? What are its pros and cons? Basically, aapko na class related sari latest information mil jayegi. So sometimes it so happens is YouTube by chance skips out on sending, on keeping you updated about the notifications regarding any sessions, because there are numerous channels that you may be counting on. YouTube kabhi kabhi miss kar deta hai bell icon, even if you switch on you've pressed the bell icon, it doesn't really matter, kabhi kabhi miss ho jata hai. So here, matlab yahan pe jitne bhi Unacademy scholars ke educators hai na, they'll themselves send out to you the link to their classes, to their every session. To jo bhi session, jis bhi time pe koi bhi educator le raha hoga na, ye hamare liye conversation ka ek madhyam hai, ek medium hai, jisme hum baatein kar sakte hain, hum class ki sari latest updates pahuncha sakte hain. Kabhi क्लास हो रही है, जब भी नहीं हो रही है, यू विल गेट नोटिफाइड ऑन हाईएस्ट प्रायोरिटी. ओके, बिकॉज यू गाइज आर द प्रायोरिटी एट ऑल केसेस. उसके बाद अगर किसी बच्चे को नोट्स चाहिए किसी भी टॉपिक से रिलेटेड, एंड इफ यू आस्क मी ऑन यूट्यूब टू सेंड आउट और टू शेयर विद यू अ पर्टिकुलर नोट, PDF फॉर्म में आपको नोट चाहिए कोई भी टॉपिक से रिलेटेड, सो आई विल शेयर मी एंड I along with all the educators that are teaching currently on Unacademy Scholars, they will send out, they will share their notes via Telegram channel only. ठीक है, via this Telegram channel. तो इस channel को का जो है बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा है, नुकसान कुछ भी नहीं है. हरी आप, I'll give you 30 seconds in order to join this channel. Okay? चलो, I think you'll figure out the things by yourself. Now, moving on, let's just find out about Unacademy Ask a Doubt. What is this behavior, beta? Yeah, Unacademy Ask a Doubt kya hai? Because a lot of questions come to me saying, ma'am, how to utilize
ask a doubt, an academy ask a doubt to the fullest, because sometimes we get, you know, so paranoid, so confused, because a way leads on to another. Because of that very thing, we just don't know how to get out. What is the way out of this thing? So let me just tell you, ask a doubt is an impeccably great feature जिसमें wherein you could just ask unlimited doubts from our experts किसी भी time पे, at any time, be it your prime hour, be it your odd hours, it doesn't really matter. आपको high quality video solution दुनिया की किसी भी book से कोई सा भी doubt का सवाल आपको चाहिए तो उसका video solution आपको high quality मिलेगा, English हिंदी दोनों में मिलेगा. You will just receive exact matches of questions, आपको instant और accurate solutions लाखों questions के मिलेंगे, and you will be assisted with homework as well, okay? चलो ये मैंने साथ में हर स्लाइड के साथ कोड इसलिए अटैच किया है बेटा, जस्ट सो यू डोंट फॉरगेट टू यू नो अप्लाई दिस कोड वाइल्स्ट परचेजिंग, गोइंग ऑन फॉर एनी परचेज ऑन अन अकेडमी प्लस सब्सक्रिप्शन, ठीक है? अगर आप पहले से कुछ प्लान कर रहे हो परचेज करने का, या फिर If you want to unlock any of the locked features which are available for free, do not, like I repeat, do not forget to apply my code. The code reads NIDHI01, okay? This code will straight up to take you to our flat 10% off discount. So bump into an Academy Plus subscription, because why not, okay? With that said, कुछ एक बहुत ही ज़्यादा ट्रिवियल डाउट आता है सब बच्चों का, मैम हाउ टू आस्क अ डाउट, लाइक कैन यू प्लीज़ शो अस द क्विकेस्ट स्टेप इन ऑर्डर टू गेट विदर्ड अवे विद हाउ टू आस्क अ डाउट प्रोसीजर. लाइक शो, आई मीन आई डोंट माइंड एट ऑल. तो मैंने हियर व्हाट आई हैव कम अप विद हियर इज कि मैं आपको ना एक बहुत ही ज़्यादा सिंपलिस्टिक मैनर में फटाफट से एक हाउ टू आस्क अ डाउट का प्रोसीजर बता देती हूँ, जस्ट सो आपकी फिंगर्स जो हैं लाइक यू विल रन योर फिंगर्स ऑन योर स्क्रीन, ठीक है, वाइल आस्किंग अ डाउट. आप डाउट समझने में ज़्यादा टाइम इन्वेस्ट करना, स्पेंड करना, बजाय कि रादर दैन जस्ट फ्रेटिंग ऑन हाउ टू आस्क अ डाउट टू मच, ठीक है. स्टेप वन इज लाइक यू हैव टू हैव द अनअकैडमी लर्निंग एप्लीकेशन, ठीक है. दिस इज अ मस्ट थिंग, ए मस्ट होती है ना, जो मतलब चाहिए ही रहेगा. So after you've done it, like after you've uploaded your, you know, after you've downloaded that application, this application, Unacademy Learning App, is any other regular application that you've installed it through your Android or your iOS phone. Now what happens after really matters, because jaise while you open any application, it asks for your phone number verification and it asks you to make an account of yours. So whilst you are done making, signing up or signing in or logging in to your account, after you've, you know, set up a profile picture which ideally doesn't look as familiar to your Aadhaar card looking profile, so whatsoever profile picture you've set, it doesn't matter. Again, underneath your profile picture there is an option by the name of ask a doubt, so you just click on ask a doubt, okay, immediately. Step 2 pe there will be two options shown to you, wherein it asks you, like, either you take a picture of your doubt or you choose it from the gallery. Now choice is yours, like it both these features, both these options work equally well, so however way suits you, you just take your call, final call. Step 3rd mein your question has been chosen now, theek hai. सिद्धू मूसे वाला चोजन नहीं है यहाँ पे, ये क्वेश्चन आपने चूज़ कर लिया, वो दुनिया की किसी भी बुक से, दुनिया जहान की किसी भी बुक से कैसा भी डाउट हो सकता है, प्रिंटेड डाउट होना चाहिए, प्रोवाइडेड दिस, लाइक दिस कंडीशन इज़ अ मैंडेट वन. स्टेप 4th में आपको उस अपने क्वेश्चन को अलग से आगे पीछे के सारे क्वेश्चन को काट पीट के हटा देना है, और इस आने वाले ये जो हमारा पर्टिकुलर सेशन है ना, इसकी तरह अपने क्वेश्चन को चमका देना अच्छे से, समझे गए. स्टेप 6 में आपको अपने फेवरेट क्वेश्चन को, जो भी आपकी आपका जो डाउटफुल क्वेश्चन है, उसको एक सब्जेक्ट के अंडर कैटेगराइज कर देना है. स्टेप 6 में ऑल इट आस्क्स यू इज टू बी मम, सिट क्वाइट, एंड यू विल बी प्रोवाइडेड विद टॉप नॉट सॉल्यूशंस बाय आवर एक्सपर्ट्स, एंड की टू योर बहुत ही ज़्यादा ताबड़तोड़ फीचर है ये, ओके. लेट जस्ट गेट बैक टू द टॉपिक, लेट जस्ट डाइव इन टू द टॉपिक, ओके, बिफोर एनीथिंग.
So does anyone have anything to say, anything to add up on to? The floor is open. You may ask your queries. So do ask away, okay? I am all yours. I am all for it in order to answer to your doubts, okay? Perfecto. चलो ठीक है, आई थिंक द शो मस्ट गो ऑन, है ना बेटा? चलो ठीक है. नाउ इट्स अ हम्बल रिक्वेस्ट फ्रॉम माई एंड. वॉट आई एम गोना आस्क यू टू डू इज जस्ट प्लग इन योर हेडफोन्स एंड हैव फाइंड अ वेरी कंड्यूसिव एनवायरमेंट अराउंड योर सेल्फ. कट डाउन टू ऑल द पॉसिबल ऑब्स्टेकल्स स्लैश हर्डल्स और हिंडरेंसेज अराउंड यू एंड फाइंड अ पॉसिबल सूदिंग प्लेस इन ऑर्डर टू अटेंड दिस सेशन, ओके? बिकॉज like buckle up your shoes, tie up your laces and let's have another notch in our belts, okay? चलो तो ये जो हमारा सेशन है ना, इसमें मुझे बहुत ही ज़्यादा आप लोगों की तरफ से शांति की ज़रूरत प्योरली एंड, ओके? चलो ठीक है, आगे चलते हैं हम लोग. इफ एट ऑल यू अग्री एंड माई सिस्टम. I think my pointy doesn't listen to me. What's up with it? Yeah, I think we are all set now. So let's just spot our agenda for the day, for the night, for the evening. कि क्या हमें आज पढ़ना है, ठीक है? What will we learn today, बच्चा? आज का जो हमारा टॉपिक होने वाला है in this very class, I'll be taking you through about out and about the pronunciations of certain letters or syllables या फिर words जिसमें you are prone to doing mistakes. तो उसके बारे में मैं कुछ उच्चारण करना सिखाऊंगी आपको, क्योंकि spoken मतलब बोलना हमें ज़्यादा है. So I have this supernatural power wherein I just get it, okay? I just get the nerve, I just wreck the nerve of every student. So whenever like I am taking this spoken class wala session na, it's a magical thing, okay? Mark my words. Whenever I find any student not pronunciating or pronunciating, yeah, if that's a word, or not enunciating any of the words after me, he or she will be, claimed guilty. He or she will have to bear with the consequences, okay? I get super angry whenever a student doesn't, cooperate with me in this very session. इन सेशंस लाइक सच. तो आपको करना क्या है, व्हाट यू आर सपोज टू डू इज, जो भी मैं आपको पढ़ा रही होंगी, जो भी मैं बोलूंगी ना, यू जस्ट हैव टू रिपीट आफ्टर मी एट योर होम्स विद योर एट योर कंफर्ट जोन्स एट योर ईज. सो लाइक इज इट टू मच टू आस्क फॉर? वेल आई डोंट नेसेसरीली थिंक सो. सो जस्ट डू एज आई से. ऑलराइटी, चलो जी ठीक है. तो प्रोनंसिएशन हम सीखेंगे, उसके बाद कुछ एक्सरसाइज होगी, जैसे कि बच्चे क्या होता है जब सिंगिंग की प्रैक्टिस कर रहे होते हैं ना, तो उनकी कुछ वोकल एक्सरसाइजेज होती हैं जस्ट टू ओपन अप देयर एडम्स एप्पल, देयर थ्रोट. तो इसीलिए कुछ एक्सरसाइज होंगी आपकी, कुछ बा बी बू ऐसे करके हम जो है कुछ ना कुछ आपको रट कराएंगे. इट विल बी अ सर्कल वेर एन वील सर्कल बैक टू द ओरिजिनल थिंग, बट इट्स गोनो बी अ फन एक्सरसाइज डेफिनेटली. उसके बाद वील हैव सम फ्रॉलिकिंग गेम्स. आफ्टर दैट, पोज दैट, वील हैव अ फन क्विक क्विज, ओके? लेट्स जस्ट क्लेम इट, लेट्स जस्ट नेम इट दैट वी विल पुट आवर नॉलेज इनटू इम्प्लीमेंटेशन.
चलो जी ठीक है. सो ऑल यू आर सपोज टू डू इज लिसन केयरफुली, ट्राई टू इनन्सिएट आफ्टर मी. इनन्सिएट मतलब उच्चारण करना है मेरे बाद में. प्रोनंसिएशन इज द की. आप जितना प्रोनंसिएशन को अपने सुधारोगे, करेक्ट करोगे, द मोर यू विल गेट इलोक्वेंट इन योर लैंग्वेज इंग्लिश. ओके, जितने भी बच्चे आके मुझे बोलते हैं ना मैम इंग्लिश में ना हमें लिखना, सुनना, इनफैक्ट रीड करना भी सब फिर भी आ जाता है, बट बोलने में तो हमारा बहुत ही हार्ड टाइट है. वी जस्ट यू नो गेट स्वॉर्म्ड विद टू मच वर्ड्स दैट वी ऑफ्टन गेट स्टक वाइल स्पीकिंग. मोर ऑफ्टन दैन नॉट वर्ड्स डोंट कम इन आर मडल्ड हेड्स ओनली. सो इट्स जस्ट अ मैटर ऑफ फेस बेटा. अनटिल लेस यू वोंट लाइक ट्राई टू स्पीक इन इंग्लिश एज मच एज यू शुड हैव बीन, nobody can do, you know, do the honors for you. Trust me. So pronunciation is the key, as I've mentioned, and also practice makes a person perfect. Okay, so with that perfect, let's just understand as to what this day spells like. Okay, we have Monday, we have Tuesday. Okay, again Tuesday, TUESDAYB. कोई भी ट्यूजडे नहीं बोलता. एवरी वन सेज लाइक द करेक्ट प्रोनाउंसिएशन इज ट्यूजडे. ओके, ट्यूजडे इट इज. सो व्हाट डू वी कॉल WEDNESDAY. जिन जिन बच्चों ने इंस्टाग्राम पे जिबरिश चैलेंज खेला है, किया है, एक दूसरे को चैलेंज करा है, आई एम प्रिटी श्योर दैट दिल सापास दिस गेम वेरी इजिली एंड दिल कम आउट विद फ्लाइंग कलर्स. आई एम डेड श्योर अबाउट इट. So raise your hands if you've ever played the gibberish challenge, just so I get, you know, I get to ease out by myself. Yes, okay. So what we've come up with is, कुछ बहुत सारे लोग ना इसको Wednesday बोलते हैं. What's the day today? You'll say Wednesday, but Wednesday is isn't the way you should be pronouncing this word. पहले तो एक काम करते हैं, चलो ठीक है पहले Wednesday सीख लो. Oh my god. So the correct pronunciation, the correct spelling would be Wednesday. Okay, मैं आपको English हिंदी दोनों में लिखवाऊंगी, don't worry at all. If at all my point listens to me, because right now it's not. Yeah, now it is adhering to my orders. So the word, the correct pronunciation of Wednesday would be Wednesday. Okay, Vans क्या होता है? Vans एक ब्रांड है, उसका उसमें हमने थोड़ा सा ए में कम एम्फेसाइज करके थोड़ा सा हमने कम टाइम लिया है, कम पॉज लिया है, एंड इट बिकम्स वेंस एंड देन डे रिमेन्स एज इज. डेज नेवर चेंज. ठीक है, डेज प्रोनंसिएशन, डे स्पेलिंग रिमेन्स एज इट इज. तो डे विल रिमेन डे, बट ये जो है ना वेडनेस, तो ये जो है ना ये डी साइलेंट हो जाता है यहाँ पे जब, और ये वेनेस भी नहीं होगा, ई डी. ठीक है, इन दोनों को साइलेंट कर देते हैं यहाँ पे. नहीं, ये दूसरा वाला ई साइलेंट हो जाता है. ओके, ये वाला ई नहीं होता, दूसरा वाला ई साइलेंट हो जाता है. सो व्हाट ऑल सिलेबल्स रिमेन साइलेंट, डी एंड दिस एस से पहले वाला ई. सो इट बिकम्स वेंसडे, WENSDAY. ओके, वेंसडे वुड बी द करेक्ट प्रोनंसिएशन ऑफ द थर्ड डे ऑफ द वीक विच इज वेंसडे. ओके, so the days for the pronunciation of all the days are as follows. Monday, okay, Tuesday, again it's not Tuesday, it's Tuesday, Wednesday, Thursday, ठीक है, Thursday ये होता है, Friday, कोई भी बच्चा फ्राई ये नहीं बोलेगा, Friday, and then Saturday. कुछ बच्चे पहले सैटरडे बोलते थे बेटा, वे नॉट यू नो रिलाइंग अपॉन दीज यूके एंड अमेरिकन प्रोनंसिएशंस. हम जो है सिर्फ ब्रिटिश इंग्लिश, इंडियन इंग्लिश मोस्ट परफॉर्मली यूज़ करते हैं. सो एज पर दैट वील ओनली से सैटरडे एंड नॉट सैटरडे. कोई भी सैटरडे नहीं बोलेगा, इट्स सैटरडे ओनली. एंड देन कम्स योर संडे विच इज़ अ फन डे. ऑलराइट, चलो जी. सो लेट्स जस्ट हैव and let's just have more conversation about these days. Okay, what I'm going to do is I'm going to have a black screen. I'm going to dive into my black screen, which is my personal favorite one, and the pronunciation of days would be like this. Understand the pattern. Okay, Monday. Okay, aap isko bologe mon
डे, ठीक है, मन नहीं है, चाहे मन हो चाहे नहीं हो, इट शैल रिमेन मंडे. देन कम्स योर ट्यूजडे. नाउ अंडरस्टैंड, रिपीट आफ्टर मी, इट्स नॉट सेड, इट्स नॉट कॉल्ड ट्यूजडे. टर्फ और टमाटर कोई नहीं बोलेगा, एवरी वन विल यूज ट्यूजडे. ओके, ट्यूजडे होता है, ठीक है. तो इसको ना आप ट्यूजडे बोलते हो, ट्यूजडे, ट्यूजडे. चूसना नहीं है, ठीक है, च्यूज है बस, ये च्यू करना है किसी चीज को. सो दैट इज च्यूइंग समथिंग इज ट्यूजडे. ऑलराइट, इसको च्यू कर जाओ. इट्स अ निंजा टेक्निक फॉर लर्निंग एंड मगिंग अपॉन थिंग्स. नाउ व्हाट डज दिस, हाउ डज दिस वर्ड स्पेल लाइक? इट स्पेल्स लाइक वेंसडे. सो इट विल बिकम Wednesday. Okie dokie. Chalo. Totes. Totes fine. Then comes your Thursday. Thirsty crow ki story suni hai sabhi bachon ne. First half humne complete kar liya hai week ka. Then comes your Thursday. Theek hai? Thanos wala, Thor wala th hai, thermos wala. Thursday. डे, ओके, थर्सडे. अब ये डिपेंड करता है कि यार आप कैसे यूज़ करते हो. आधा सौ भी लगा सकते हो थर्सडे, क्योंकि थर्सडे नहीं है ना ये. फ्राइडे, फ्राइडे, फ्राई कर देने वाला है, ठीक है. फ्राई, आधा फ आएगा, राई डे, फ्राइडे. देन कम्स योर सैटरडे. सैटरडे के बाद क्या आता है बच्चा? पार्टी. सैटरडे कोई नहीं बोलेगा, इट ओनली रिमेन्स सैटरडे, सैटरडे. फिर आ जाता है आपका जी संडे, संडे, संडे. ठीक है जी. दिस दैट्स दैट. ओकी डोकी. चलो जी, तो हमने डेज की गुत्थी को कर लिया सॉल्व. मंडे, ट्यूसडे, वेंसडे, थर्सडे, थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे एंड संडे, ठीक है. लेट्स गेट बैक टू मोर सच प्रोनंसिएशंस एंड वर्ड्स. मैंने आपको हिंदी में ब्रेकअप करके बता दिया, ये इंग्लिश में इसका जिबरिश चैलेंज था. सपोज हैड यू नॉट बिन गिवन दिस वर्ड, वॉट वुड यू बी डूइंग? बताओ जी. हैड यू नॉट गिवन दिस वर्ड and you are only given the crux of it, the ideology or the final outcome, what would you be doing? You will only be selecting this one, theek hai. You will, you know, repeat this rut again and again and again. Aap usko jod ke dekhoge, Wednesday kya banta hai? Wednesday, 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 Wednesday wala Wednesday hai na ye to. So aap iski sound ko, जब साउंड को डिटेक्ट करना है, सो यू विल कीप ऑन प्रोनंसिएटिंग और इनंसिएटिंग दोज वर्ड्स रिपीटेडली, एंड देन ओनली यू विल फिगर आउट, ओनली देन यू विल जंप इनटू ऑन टू द कंक्लूजन, ठीक है. सो वेडनेसडे स्पेल्स लाइक वेंसडे एंड नॉट वेडनेसडे, लिटरली, क्वाइट लिटरली, ओके. जब भी आप गूगल खोलते हो ना, किसी भी वर्ड की प्रोनंसिएशन को क्रॉस चेक करना होता है, तो ये बेस्ट प्रोनंसिएशन चेकर होता है जिसपे गूगल की प्रोनंसिएशन आ जाती है तोड़ तोड़ के. इट जस्ट नोटिफाइज यू, ठीक है. सैटरडे का अभी अभी हमने देखा, सैटरडे, सैटरडे कर दिए कुड़ी, है ना जी. सो सैटरडे बिकम सैटरडे, ठीक है. र को यूज़ नहीं करता, ट को टो ही रहने देते हैं, एज आई ऑलरेडी मेंशन. सो सैटरडे रिमेन सैटरडे. तो इसको हाउ डू यू स्पेल इट लाइक? यू विल से सै सपेरा, द डबल ए लगा दो, सै टो डे. अब यहाँ पे आधा र लगाओगे, उसकी कोई वैल्यू खास है नहीं. सैटरडे, इट गेट्स, यू नो, जगल अप. यू इफ यू जॉग योर मेमोरी एंड ट्राई टू रिमेंबर द प्रीवियस सेड थिंग्स केयरफुली, सो यू विल रिकॉल कि यार ये जो सैटरडे है, इसमें ये जो आधा र है, इसका कोई सिग्निफिकेंस है नहीं खास, ठीक है. चलो, सैटरडे रिमेन सैटरडे. देन कम्स
I know you guys are 12th, 11th class students already, but these peculiarities does really matter when it comes to your personality tests, okay? In your international examinations or in any of the personal interviews, you could just be asked to rectify your pronunciations and you will be judged based out on your mispronunciations. Alrighty? Chalo. Then comes the next word which comes into my mind is... what is it? Basically, it's determine, okay? So people, what people try to pronounce it like, how people try to, you know, spell it like, some people say determine, determined bol dete na kuch log, kuch log bolte hai determine, but ye jo hai determiner nahi hai, koi yahan pe hum log sab divide, division wala rule nahi reh rahe hain, kahin pe kuch, कहीं पे हम लोग फ्रैक्शंस नहीं ले रहे हैं कि आपको न्यूमरेटर और डिटरमिनर की ज़रूरत पड़े डिनोमिनेटर की, या इंग्लिश के डिटरमाइनर्स भी नहीं है बेटा, ये जो आर्टिकल्स जैसे होते हैं डिटरमाइनर्स, वी आर ओनली टॉकिंग ऑफ डिटरमिन्ड पीपल, जो दृढ़ संकल्प करने वाले, जो काफ़ी लाइक स्टिफ स्ट्रॉन्ग हेडेड लोग होते हैं ना, सो दैट दोज वंस आर डिटरमिन्ड, तो हम उन्हें डिटर्मिन बोलते हैं. एम आई एन ई कोई प्रोनाउन नहीं है यहाँ पे जिसको आप माइन बोल दोगे, या कोयले की खान नहीं है जिसको आप माइन बोल दोगे. यू विल से जब ये इट व्हेन इट गैदर्स यू नो सम करेज एंड गेट्स कंबाइंड विद डेटर. डेटर वो भी नहीं है कि आप किसी की हालत को डिटीरियोरेट होते हुए देख रहे हो, इट्स यू नो बींग डिटर्मिन, तो आप उसको बोलते हो डिटर्मिन. यू विल नॉट से माइन, यू विल नॉट से डेटर, ठीक है? नाइदर यू प्रोनाउंस इट द फर्स्ट हाफ एज डेटर नॉर यू प्रोनाउंस द सेकेंड हाफ एज माइन. वेन दीज यू नो बोथ दीज वर्ड्स जगल अप टुगेदर, द प्रोनाउंसिएशन गेट्स यू नो रीवैम्प एंड इट गेट्स चेंज टू डिटर्मिन बेटा, ठीक है? ये डाई नहीं है, इट्स डिटर्मिन. वेन यू अंडरस्टैंड द स्पेलिंग्स इन हिंदी, छोटी ही की मात्रा है यहाँ पे, डिट यहाँ पे र भी नहीं है, ट है, डिटर्मिन, मिनट, एक मिनट वाला, ठीक है? सो डिटर्मिन वुड बी योर मोस्ट कम्फीएस्ट प्रोनंसिएशंस, मोस्ट कम्फी प्रोनंसिएशंस. ऑल राइटी, चलो जल्दी से गिव मी अ चीयर, गिव मी अ थम्स अप, और गिव मी सम सॉर्ट ऑफ कन्फर्मेशन इफ एट ऑल यू हैव अंडरस्टूड द कॉन्सेप्ट और द वर्स. जल्दी से बताओ, जल्दी से. मीनवाइल आई विल जस्ट सी एज टू व्हाट डू यू हैव टू से. यस, चलो जी, परफेक्ट. तो परफेक्ट, ये हो जाएगा डिटर्मिन. देन कम्स योर हैंडसम, ठीक है? अब ये कोई रैंडसम अमाउंट नहीं है, ये कोई हैंड सम नहीं है, ये कोई हैंड पंप भी नहीं है. इट ओनली मेक सेंस व्हेन हैंड, योर हैंड गेट्स कंबाइंड विद सम स्टफ और समथिंग, ओके? नो, आई एम जस्ट किडिंग. हैंडसम सिंपली मीन्स व्हेन समवन अपील्स टू यू, व्हेन यू फाइंड समवन अपीलिंग, when you find someone looking charming or you know maybe out of the box, out of the crowd, that means the guy or the person you acclaim them to be a handsome one, so that is handsome, theek hai? If you roam around and you
come across a guy who is who seems like a gentleman to you, who seems like more of an appealing one, who has a positive aura around himself, then you will just say that this suave person looks handsome to me or to anybody else. ठीक है? And if even if a person is well dressed or has a personality, that person looks handsome only. ठीक है? So that is handsome. यहाँ पे D remains silent. So the actual and the correct pronunciation would be handsome. ठीक है? D को आप silent कर दो, just like much like when you shut up the letter K in knowledge. ठीक है, जब भी आप नॉलेज में से के को साइलेंट कर देते हो, वैसे यहाँ पे हैंडसम में डी को साइलेंट कर देना है इन ऑल केसेस. सो द टर्म द वर्ड इटसेल्फ बिकम्स हैंडसम. ओके, जब आप इसको हिंदी में लिखोगे सो इट विल बी हैंडसम. ओके, चलो ठीक है, मार्क अप दिस वर्ड नाउ, जल्दी जल्दी जल्दी. ओके, चलो ठीक है, दिस वर्ड ऑल्सो गेट्स क्लियर. नाउ द एलिफेंट इन द रूम नीड्स टू बी एड्रेस्ड, है ना. देर इज अ वाइड कॉन्स्पिरेसी बिटवीन वर्ड्स लाइक वुमेन एंड विमेन. क्या है ये ऊ आ ई की मात्रा, प्लीज हमें बता दीजिए मैम. सो पीपल ऑफ्टन, लाइक माई स्टूडेंट्स ऑफ्टन गेट कन्फ्यूज बिटवीन दीज टू वर्ड्स. दे जगल अप देयर मेमरी एंड दे आर नॉट एबल टू जॉग अप ऑन देयर माइंड्स. देयरफॉर आई एम टू द रेस्क्यू हियर. ऑब्वियसली लाइक वुमेन जो होता है बेटा, वो होती है एक महिला. ठीक है, कोई भी एक लेडी है, शी इज़ अ वुमन, शी इज़ अ नाइस वुमन, शी इज़ अ काइंड वुमन, शी इज़ एन ऑनेस्ट वुमन. तो यानी कि हमने वुमन में हम इसको कैसे डिफाइन करेंगे, यू विल नॉट से एम ए एन एज मैन. ठीक है, यू विल नॉट अटर एम ए एन एज मैन, यू विल से मैन. ठीक है, यू वुमन, वुमनिया होता है ना, वैसे ही वुमन होता है, जैसे आपका मन है वैसे ही. सो जब वेन ए वो डब्ल्यू के साथ ओ अटैच्ड हो और एम ए एन हो, दैट मीन्स वो मन हो जाता है, वो मैन नहीं होता है. प्रीटी वो मैन नहीं होता है, प्रीटी वुमन होता है. ओके, दैट मीन्स इट्स प्रोनंसिएशन मच रादर लुक्स लाइक वो मन. ओके, व व को छोटा ओ की मात्रा एंड देन म न बिकम्स मन, वुमन. ठीक है जी, कूल है, क्लियर है, सॉर्टेड है. अनदर थिंग, दिस इज यू नो द पोर्ट्रेट ऑफ सिंगल वुमेन. नाउ देयर इज अ कॉन्स्पिरेसी एज आई वाज सेइंग. जब भी एम ई एन हो जाता है, जैसे कि आप बोलते हो मैन, ठीक है, बट वो के साथ लग गया तो हो जाएगा वुमन. वो मैन नहीं होता, वो मन हो जाता है. बट वी मैन है, ठीक है, मैन, एम ई एन होता है मल्टीपल मैन. ठीक है, बहुत सारे, एक से ज़्यादा आदमी हो जाते हैं मैन. तो जब इनकी जो प्रोनंसिएशन होते हैं ना, इट स्पेल्स लाइक मैन. ठीक है, और मैन में डबल ए लगता है, इसमें सिंगल ए की मात्रा लगती है, दैट बिकम्स मैन. और यहाँ पे जब डब्ल्यू ओ तो लगा है, लेकिन इसको हम वो नहीं बोलते हैं क्योंकि एम ई एन लगा है, तो ये वाला ओ साउंड्स लाइक ई. ठीक है, वी हो जाता है ये. ठीक है, सो इट बिकम्स वी मैन, विमेन हो जाता है ये. ठीक है, सो देयर इज अ वास्ट डिफरेंस दैट यू मस्ट गेट द मस्ट रिमेंबर एट हार्ट. आप देख लो यार, जब भी मैन होता है तो उसकी प्रोनंसिएशन होती है, मैन वर्सेस वाइल्ड देखा होगा किसी ने, इट साउंड्स लाइक, इट स्पेल्स लाइक एम म और डबल ई आ जाते हैं. मैन की प्रोनंसिएशन होती है बेटा म छोटा ए और न. ठीक है, मैन. बट जब इनके आगे, दोनों के आगे वो लग जाए ना, महिला वाला एक, ये है सिंगुलर. ठीक है, दिस इज योर पुलिंग, दिस इज योर स्त्रीलिंग. ठीक है, ये हो जाएगा वुमन, वुमैन नहीं, वुमन. ठीक है, एंड जब डब्ल्यू ओ एम ई एन होता है, इट बिकम्स विमेन. ठीक है,
वी मेन, ठीक है जी। तो यहाँ पे मेन मेन तो सेम रहा, बट यहाँ पे ये मैन है, ये मन हो गया है। अंडरस्टैंड द डिफरेंस, अंडरस्टैंड द क्रोनोलॉजी। ओके, डिड वी गेट इट? जल्दी जल्दी देखो एंड देन लेट मी नो। Its purpose rather. Now let's just get back to our old screens, shall we? Damn, we must. चलो आगे चलते हैं, यहाँ तक हो गया। अब capacity की बात करते हैं, ठीक है? Let's talk about capacity. Capacity क्या होता है? सामर्थ्य, कितनी क्षमता है किसी में, potential कितना है। Capacity, water tank की capacity कितनी है। You must have heard of these problems while solving your mathematics problems, है ना, mathematics examples and illustrations, कि किसी water tank की capacity कितनी हो सकती है, उसका volume कितना है, वो कितनी कितनी water storage को accommodate कर सकता है, right? That means that is more or less called as capacity, but how does it spell like? कैसे बोलते हैं उसे? कुछ लोग बोलते हैं capacity. Capacity कोई pronunciation नहीं होती बेटा. I am only here to rectify your mispronunciations that you must have been using awfully all your life. क्या होता है यार, कभी कभी हमें इतना गलत बोलने लग जाते हैं कि गलत गलत सीखने की आदत पड़ जाती है हमें, है ना। एक बार अगर गलत सीख लिया, so it's very difficult to go back and you know start afresh. So might as well rectify our problems from the scratch and in our initial stages only. It will be largely better. चलो जी, so moving on to capacity. कुछ लोग बोलते हैं capacity. ये जो capacity वाले बच्चे हैं ना, वो कैपेसिटी नहीं बोलेंगे। अब कोई सीटी नहीं बजाएगा और कैपेसिटी तो बिल्कुल नहीं, ठीक है। इट ओनली लाइक, इट्स ओनली फेयर इफ़ वी प्रोनाउंस्ड इट, इफ़ वी स्पेल्ट इट लाइक कैपेसिटी, ओके। आप उसको बोलोगे कैपेसिटी, सो यू विल से कैपेसिटी, ठीक है, कैपेसिटी, कैपेसिटी, सटी, यू विल से कैपेसिटी, ठीक है। कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है इसमें, बस आपने ये यूज़ करा क और स, ठीक है। ये क है, ये स है, इसमें आ नहीं लगा है, ई नहीं लगा है, बस ये थोड़ा सा पा लग गया, कैपेसिटी, ओके, कैपेसिटी। टी को थोड़ा लंबा खींच लेना, पुट एम्फेसिस ऑन टी मोर, ऑल द मोर, एंड देन द प्रॉब्लम गेट्स सॉर्टेड। ऑलराइटी, चलो सम मोर वर्ड्स नाउ। बहुत सारे बच्चे बोलते हैं एक्चुअली ना मैम, एक्चुअली ना, ये जो करेक्ट प्रोनंसिएशन होती है ना, वो होती है एक्चुअली, ठीक है, एक्चुअली। इट्स लाइक यू मे आइदर साउंड लाइक अ बोंग, आप एक बंगाली पर्सन लग सकते हो ये बोल के, बट इट डजंट लाइक डज इट मैटर, आई रियली डोंट थिंक सो। सो एक्चुअली रियली साउंड लाइक एक्चुअली, ठीक है, ये बन जाएगा आक, ठीक है, आक बन गया ये, चू, और ये बन गया ली, एक्चुअली। सो ज़्यादातर हमारे जो है ना, लाइक द हिंडरेंसेस जो होते हैं ना, जो हमारे ऑब्स्टेकल पॉइंट्स होते हैं ना, दे वावल्स आर द रूट कॉज ऑफ दीज थिंग्स, है ना। तो मेन रूट कॉज होता है इनका वावल्स, की जो आपका अ आ ई वाली मात्रा होती है ना, इट्स अ वेरी यू नो माइन्यूटेस्ट ऑफ माइन्यूटेस्ट डिफरेंस अमंगस्ट दीज वावल्स एंड देयर प्रोनंसिएशन, तभी हिंदी में अ फॉर अनार, आ फॉर आम, तभी वो एलिमेंट्री प्रेलिमिनरी क्लासेस में वो समय में लिखवाया जाता था, पढ़ाया जाता था। सो इट हैज़ अ सिग्निफिकेंट एंड यू नो वासिटी ऑफ रोल इन इंग्लिश लैंग्वेज ऑल्सो, ठीक है जी। देन अनदर वर्ड कम्स योर मॉस्क, कुछ बच्चे मस्क्यू बोलते हैं, कुछ बच्चे मॉस्क्यू बोलते हैं, बट द एक्चुअल करेक्ट प्रोनंसिएशन ना बच्चा वुड बी मॉस्क, ठीक है। इसको कोई भी क्वेश्चन वाला क्यू ई यू ई क्यू नहीं बोल देगा, ठीक है, ये कोई कतार वाला भी क्यू नहीं है, ये कोई क्वेश्चन वाला भी क्यू नहीं है, इट ओनली साउंड्स लाइक, इट ओनली स्पेल्स लाइक मॉस्क, ठीक है।
सो हाउ आर वी गोना राइट इट इन हिंदी एज, ये देखो टूम बना हुआ है, देर आर बर्ड्स, तो आप इसको बोलोगे म आ और ये ओ, आधा चांद बिंदु यानी कि ओ वाला साउंड आता है ओ, ठीक है, ओ ओनली साउंड्स लाइक दिस, सो इट बिकम्स मॉस्क, ठीक है। जैसे आप मास्क पहनते हो ना, यू यू नो गेट टू हैव अ डिसगाइज, लाइक वाइज ये जो मास्करेड वाला मॉस्क है ना, तो हमने मास्क को मॉस्क बना दिया, ठीक है। जितने भी बच्चे मास्क पहन रहे हैं, डू डू नो डू अंडरस्टैंड द डिफरेंस बिटवीन मॉस्क एंड मास्क, ठीक है। ओ माय गॉड, जस्ट नाउ आई थिंक दैट माय टीथ गॉट डीसेंसिटाइज्ड एंड इट्स जस्ट is kind of giving me chills. चलो जी, चलो लेट्स मूव ऑन देन। आई थिंक सो फार सो गुड वी आर। फिर बहुत सारे, लाइक ये आपकी नहीं, पूरे भारत में 90% लोगों की मिस प्रोनंसिएशन है, दैट मोर ऑफ्टन दैन नॉट वी ऑफ्टन, लाइक फॉर द लॉन्गेस्ट टाइम आई एज वेल, आई अलॉन्ग विद जिलियंस ऑफ पीपल आर यूज टू कॉलिंग VEHICLE एज व्हीकल। रेज योर हैंड्स इफ यू एवर यूज द टर्म व्हीकल फॉर एनी ऑफ द ट्रांसपोर्ट, एनी ऑफ ट्रांसपोर्ट्स। आप बता सकते हो बहुत ही शेमलेसली, बिकॉज आई एम सो शेमलेस, आई डोंट माइंड एनी थिंग, आई डोंट माइंड हाइडिंग एनी थिंग फ्रॉम यू। सो व्हीकल जो है सबसे बड़ी मिस प्रोनंसिएशन है दैट वी इंडियंस आर यूज टू हियरिंग इट एंड यू नो प्रोनाउंसिंग इट ऑल एट द सेम टाइम। व्हीकल कोई भी बच्चा आपसे नहीं बोलेगा, इट इज़ माई हम्बल रिक्वेस्ट ऑल ऑफ यू ऑल, द एक्चुअल प्रोनाउंसिएशन वुड बी व्हीकल, ठीक है। सो इट विल बी व्हीकल, तो आप इसको बोलोगे वी और एच को भी वी बोलोगे, वी अ आई सी, ये हो जाएगा आपका अ व्हीकल, ठीक है। सो इट विल बिकम वी कल, बेअकल होता है वैसे बी व्हीकल हो जाता है, ठीक है, व्हीकल। सो यू विल से व्हीकल इंस्टेड ऑफ व्हीकल, कोई मत बोलना व्हीकल भाई, व्हीकल होता है, ओके। सो वेन एवर यू विल यू नो एनी इन एनी ऑफ द फ्लैश मॉब्स व्हाइल यू सी ट्रांसपोर्ट गेटिंग यू नो मेकिंग दिस पीपल ऑफ्टन से ना कि यार बहुत ज़्यादा जाम है, सो वी आर इन द यू नो स्वॉर्म्ड विद अ लॉट ऑफ ट्रैफिक आउट एंड अबाउट आर व्हीकल, विच व्हीकल आर यू यूजिंग रादर देन विच व्हीकल आर यू यूजिंग। ऑलराइडी, आई थिंक इट्स सॉर्टेड सो फार। बहुत सारे बच्चे यूट्यूब वीडियो बोलते हैं, ठीक है, लाइक दिस वीडियो, लाइक दैट चैनल्स वीडियो, ठीक है। आप उन सर के मैम के चैनल के वीडियो को लाइक करो, इंस्टाग्राम पे इज इन द आइडिया द प्रोनंसिएशन बेटा, वीडियो कुछ नहीं होता बेटा, इट ओनली यू नो गेट्स प्रोनाउंस लाइक विडियो, ठीक है। आप वी पे ज़्यादा हमें एम्फसाइज नहीं करना है, हम डी पे भले ही कर सकते हैं, ठीक है, विडियो। आप ड पे, ये जो हमारे डी फॉर डॉग है ना, उसको ज़्यादा पॉज दे के आप कर सकते हो रादर देन, लाइक उस पर एक ब्रेक लगा सकते हो रादर देन गिविंग ब्रेक्स ऑन वी। वी रिमेन्स लाइक ओनली फॉर अ स्टिपुलेटेड अमाउंट ऑफ टाइम, बहुत ही शॉर्ट अमाउंट ऑफ टाइम तक रहता है ये, और इसलिए इस पर छोटी ही आता है, बट ड पे बड़ी ही आता है, और इट्स अ कॉम्प्लीमेंट्री थिंग, डोंट यू वरी बेटा, ठीक है। सो वीडियो एंड नॉट वीडियो, वीडियो को लाइक कोई नहीं करेगा, वीडियो को लाइक करेंगे। ऑलराइडी, स्पीकिंग ऑफ विच, लाइक दिस वेरी सेशन, लाइक दिस वीडियो इन ऑन द हाइएस्ट प्रायोरिटी एंड डू दी ऑनर्स, डू दी नीडफुल बेटा, ठीक है। ऑलराइडी, चलो फिर अनादर लाइक प्रोफाउंड मिस्टेक हैज़ बिन ऑब्जर्वड एज पर माई सर्वे, एज पर इंडिया सर्वे, बहुत सारे बच्चे डाटा बोल देते हैं, टाटा बाटा को की तरह डाटा बोल दिया है, डी ए स्टोरेज है, आप उसकी ऐसे इंसल्ट कर दो उसको डाटा बोल के, ठीक है, उसका टाटा बाटा नहीं करना है, यू विल यू नो मच रादर प्रोनाउंस इट एज डेटा, ठीक है। आप उसको डाटा नहीं बोलोगे, इसको डे बोलोगे,
So it will be called as day and then become star, data and not data. Data को data नहीं बोलते हैं, data बोलते हैं. Alrighty बेटा, I think we are good so far. Yes, चलो. Some more pronunciations बेटा. तो हमें जब भी artificial intelligence को हम कभी encounter करेंगे या phone का कोई भी data आपको निकालना है, computer का data कुछ find out करना है, you'll only use data, you'll only spell, enunciate. Now repeat after me, data, and you know, make it a habit from now instead of calling data as data. Data कोई नहीं बोलेगा, data बोलेंगे. Alrighty. एक और मिस्टेक है, बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कप कप बोर्ड, कुछ इसको कप बोल देंगे फिर पूरा बोर्ड बोल देंगे ज्वाइन कर करके, बट कप इज़ अ सेक्यूलर वर्ड, फिर बोर्ड भी अलग वर्ड है, बट जब ये कंबाइन हो जाते हैं, इनकी जुगलबंदी हो जाती है ना, इट बिकम्स कबर्ड. ठीक है, ये बन जाता है कबाड़ वाला. कबाड़ में आ की मात्रा हटा दो ब के साथ जो अटैच्ड होती है. यस, तो इनकी इंडिविजुअलिटी को हटाते हैं, कि जैसे कि कोई केमिकल रिएक्शन हो रही है, रिएक्टेंट अलग है. अब रिएक्टेंट में अगर दो रिएक्टेंट्स हैं, दोनों एक दूसरे के साथ कंबाइन कर जाएंगे, कप अलग है, बोर्ड अलग है, इट विल बी इक्विवेलेंट टू कबर्ड. उसकी प्रोनंसिएशन, जो प्रोडक्ट निकल कर आएगा वो अलग होगा. बाय प्रोडक्ट इज़ ऑलवेज डिफरेंट. ठीक है, वो एक जैसा प्रोनाउंस कर ही नहीं सकता. सो इट विल बिकम कबर्ड, कबर्ड. ठीक है, ये बन जाएगा कबर्ड. कूल, क्लियर, सॉर्टेड. चलो जी, बहुत सारे बच्चे बोल देते हैं मैम आर हर्ट इज पेनिंग. ठीक है, वी आर हर्ट ब्रोकन, वी हैव अ हर्ट एक. मैं बोलती हूँ क्या हो गया यार. मैम वी आर एक्सट्रीमली सॉरी फ्रॉम द बॉटम ऑफ आर हर्ट. हर्ट क्या होता है बेटा? Even when I was your age as a child back in the day I would also call my pulmonary system as heart and not heart, which is what I should have been using ideally, है ना. So heart would be your correct pronunciation. बेटा hurt क्या होता है? आप किसी को चोट पहुँचाते हो ना, hurt की spelling होती है HURT, है ना, ये होता है heart, दिल से. ठीक है, दिल खोल के, दैट इज़ योर हार्ट. आप उसमें आ की मात्रा लगाते हो, जैसे दिल्ली हार्ट किसी ने सुना होगा, तो यहाँ पे हम हार्ट बोलते हैं, हर्ट नहीं बोलते हैं. ठीक है बेटा, सो द एक्चुअल प्रोनंसिएशन विल बिकम हार्ट, ये हो जाएगी हार्ट. जैसे हॉट होता है ना, वैसे ही उसका हार्ट हो जाएगा ये. बट अगर आप हर्ट बोलते हो ना, आ की मात्रा को हटा देते हो, तो ये हर्ट होता है किसी को दुख देना, हर्ट करना. ठीक है, चोट पहुँचाना. So its pronunciation would be hurt. आ की मात्रा बस यहाँ पे हट गई है. This is the only exception you get. Now, I think by now you've understood the difference between both of these words. There's a wide difference between. These are on two extremities. Heart always makes us feel good. If our heart is throbbing, then it's good for our health. And if our heart is pumping faster, that means we are sensing. We are having a sense of adrenal rush. Our dopamine levels have, you know, become higher, have become inclined. इसका मतलब यह है कि heart जो है हमें happy feelings देता है. उसके जितने भी चार chambers हैं ना, वो हमें हैप्पी फीलिंग्स देते हैं. वेयर एज हर्ट हमें एक एंग्विशनेस देता है, एंग्शियस फीलिंग्स देता है, हमें दुख पहुंचाता है. सो वी बिकम सैड. ओके, दैट्स दैट इन अ लेमैन्स लैंग्वेज. फिर होता है व्हाट यू डू विद योर कट आउट मैसेजेस. बहुत सारे बच्चे हैं, ये जो मैसेजेस को धक्के मार के बाहर निकाल देते हैं ना, उनको बोल देते हैं, क्या बोलते हैं, मैसेजेस को हमने छुपा दिया है. ठीक है, अपने मम्मा पापा से. वी आर नॉट अलाउविंग देम टू वॉच आउट ऑन आर मैसेजेस.
whilst they scroll onto our social media. So what you're doing basically is you are archiving the message and not archiving the message. Archives nahi hota hai beta kuch bhi. It's a brand, it's a different separate brand altogether, but archive messages ko archive koi nahi karta hai, archive karta hai. Archive bhi koi nahi karta hai, archive karta hai. Theek hai, R remains silent idhar pe. ठीक है, यहाँ पे ये रह जाता है साइलेंट, साइलेंस प्लीज. ठीक है, सो इट्स करेक्ट प्रोनाउंसिएशन वुड बी आर्काइव. गुड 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 एंड सॉर्टेड, इज इट और इजंट इट, जल्दी बताओ. यस, चलो ठीक है. आर्काइव स्पेलिंग हमने देख लिया, आर वी कीप आर एज साइलेंट एंड अदर वर्ड्स इज वेल. ठीक है जी, कूल है. फिर आ जाता है, कुछ लोग बोलते हैं टेक्नोलॉजी है ना, बट जितने भी आई हैव नॉट अक्लेम्ड यू ऑफ बीइंग टेकी या फिर टेक चैलेंज्ड हो आप, बट इफ़ यू आर अ टेक सैवी पर्सन देन यू मस्ट नो, यू मस्ट बी वेल वर्स्ड ऑफ इट्स प्रोनंसिएशन. सो टेक्नोलॉजी इज नोन एज और कॉल्ड एज टेक्नोलॉजी. ठीक है, ये बन जाएगा आपका टेक, ये बन जाएगा नो लो नहीं है ये नो लॉजी, जैसे आधा चांद बिंदु लगा देते ना वैसे वाला टेक्नोलॉजी है ये. ठीक है बेटा, सो हाउ एम आई गोना सम इट एज इज, इट विल बिकम टेक, फिर ये बन जाएगा नॉ, फिर ये बन जाएगा लॉ, ये बन जाएगा जी टेक्नोलॉजी. ठीक है बेटा, कूल है, क्लियर है, सॉर्टेड है, डन है. फिर आ जाता है, हमने बचपन में जब भी अल्फाबेटिक्स अल्फाबेट्स पढ़े थे, सो वी हैव लर्नड ए बी सी डी ई एफ जी एच आई जे के एल एम एन ओ पी एल एम एन ओ पी क्यू आर एस टी यू वी डब्ल्यू एक्स वाई जेड, बट जेड नहीं होता है ना, एक्स वाई जी जी होता है. जितने भी बच्चे जेबरा बोलते हैं ना या जेबरा बोलते हैं ना बेटा, ये हम जो है अपने एक्सेंट को रफा दफा करेंगे, वील कॉल इट एज जीब्रा. ओके, ना बिफोर योर हेड स्टार्ट्स टू स्वर्लिंग मच, लेट मी जस्ट pick on some other words. Okay, zebra it is, ladies and gentlemen, and not zebra ya jebra, it's zebra. To hum z bolenge, z news hota hai na, jaise z tv hota hai waise zebra hota hai, zebra. Theek hai, chalo. I will now walk upon some mispronounced words, jisko aap hamesha matlab do words ke sath confuse kar dete ho and your memory isn't able to retain it so far, therefore I have come up with, I have collated some words for you. ठीक है, mispronounced words हैं, जैसे कि बहुत सारे बच्चे बोलते हैं इसको plumber. ठीक है, घर पे जो भी sink को, toiletries को कुछ भी साफ़ करने आते हैं, उसको ठीक करने आते हैं, कोई कहीं पे भी leakage हो रही होती है water tap की या ceiling की, तो उसको सही करने के लिए ना we have plumber and not plumber. जैसे plum होता है ना वैसे ही plumber. ठीक है, ये हो जाता है प्लम, म के बाद अ तो नहीं लगता वैसे एंड में, बट यू नो हाउ इज हाउ इट इज गेटिंग प्रोनाउंस्ड. ब्रिटिश में हम उसे प्लम बोलते हैं, प्लम बर नहीं बोलते हैं, इसको हम स्ट्रिक्ट स्थाई रूप से साइलेंट कर देते हैं. ओके, फिर ऐसे ही लाइकवाइज कुछ ऐसे ही मिलते जुलते वर्ड्स हैं, जैसे कि क्लाइम, लास्ट में अगर बी आ रहा है साइलेंट कर दो, टूम साइलेंट कर दो, थम अंगूठा साइलेंट कर दो, बी नहीं आएगा, थम्ब नहीं होता, थम होता है, टूम होता है, टूम्ब नहीं होता, टॉम्ब भी नहीं होता, टुंग टुंग भी नहीं होता है. ठीक है, फिर देयर इज अ फाइन डिफरेंस व्हिच अराइव्स बिटवीन दीज टू वर्ड्स, वन इज डेजर्ट, सेकंड वन इज डेजर्ट. तो मैं आपको बताती हूँ, ये जो डी ई एस एस ई आर टी होती है ना बेटा,
ये होती है आपकी स्वीट डिशेस, ठीक है, ऐसी डिशेस जो बहुत स्वीट होती है टेस्ट में. इफ़ यू हैव अ स्वीट टूथ यू वुड नो व्हाट अ डेजर्ट साउंड लाइक. ठीक है, तो बहुत सारे बच्चे मोर ऑफ्टन दैन नॉट इसको बोल देते हैं डेजर्ट, डिजर्ट बोल देते हैं. बट देयर इज अ डिफरेंस. जितने भी बच्चे हैं ना ब्रिटिश में सीख लो, जो भी मीठी चीज़ है, वेदर इट बी योर राइस पुडिंग और योर टार्ट्स, फेवरेट टार्ट्स, ब्लूबेरी, लेमन या और व्हाट्स एवर, एप्पल टार्ट्स, बनाना टार्ट्स, जो भी आपके फेवरेट बनाना बैनोफी पाइज हैं, या फिर कोई भी आपकी फेवरेट पुडिंग है, जस्ट ड्रॉप इन योर फेवरेट डेजर्ट इन द कॉमेंट सेक्शन. एंड मीन वाइल आई विल जस्ट ट्राई टू गिव इट आउट, आई विल डू द जस्टिस विद इट्स प्रोनाउंसिएशन इन माई विद माई बेस्ट पॉसिबल लर्निंग अबिलिटीज. तो मैं आपको बता देती हूँ कि ये जो डी ई एस एस, जहाँ पर डबल एस आ जाता है ना, इट बिकम्स डेजर्ट, तो ये एस एस बन जाता है. ठीक है, इससे हमने रेप्लिकेट कर लिया. और ये जो डे है ना, ये ड बन जाता है, डेजर्ट होता है ये. बट जो रेगिस्तान होता है ना, उसमें सिंगल एस लगता है, डबल एस नहीं लगता. सो देयरफॉर द प्रोनंसिएशन ऑल्सो गेट्स चेंज्ड एंड इट टर्न्स आउट टू बी डेजर्ट. ठीक है, वो बन जाता है आपका डेजर्ट, यानी कि रेगिस्तान, ये है डेजर्ट. मेक अ नोट ऑफ इट, जॉट डाउन दिस आइडिया एंड द डिफरेंशिएशन, दिस डिस्टिंग्विश फीचर समवेयर एल्स. ठीक है, समवेयर इन योर माइंड और इन योर नोटबुक. ठीक है जी, फिर आ जाता है सेपरेट, अलग अलग करना. कुछ बच्चे बोलते हैं इसे सेपरेट, कुछ बोलते हैं सेपरेट, बट द एक्चुअल प्रोनाउंसिएशन इज सेपरेट. ठीक है, आप इसे बोलते हो सेपरेट, रेट देना किसी को. ठीक है, सो दैट इज सेपरेट. अनदर वर्ड, कुछ ऐसे मैंने मिक्सचर ऑफ वर्ड्स कर दिए. बहुत सारे बच्चे बोलते हैं बिग गई गवर्नमेंट. चलो, ट्रोलिंग से हटके, ट्रोल्स अपनी जगह हैं, बट द एक्चुअल प्रोनाउंसिएशन वुड बी गवर्नमेंट. ठीक है, गवर्नमेंट होता है, एन को साइलेंट कर देते हैं हम यहाँ पे, साइलेंस प्लीज. ठीक है, इट रिमेन्स साइलेंट. ये हो जाएगा ग, ये हो जाएगा व, वर नहीं है, वर हार पहनाने वाला वर नहीं है, वर वधु वाला, इट्स व. सो गव मंट, ठीक है, गवर्नमेंट, ये हो जाएगा गवर्नमेंट, MENT मंट हो जाता है गवर्नमेंट. ऐसे ही बहुत सारे लोग बोलते हैं, इसको मिस प्रोनंसिएशन बता रही हो, होटल. ठीक है, होटेल, द एक्चुअल प्रोनंसिएशन इंस्टेड इज होटल. ठीक है, होटल, टेल मतलब किसी को कुछ बताने वाला है, टेल है, होटेल नहीं होता, होटल भी नहीं होता है. इट ओनली, इट्स ओनली फेयर इफ वी स्पेल्ड इट लाइक होटल. ठीक है, फिर आ जाता है आपका, जैसे ट्यूसडे है वैसे ही ट्यूशन होता है. ठीक है, ट्यूशन, इंट्यूशन, इंट्यूशन अलग होता है ऐसे, तो ट्यूशन, इंट्यूशन अलग होता है, बट ट्यूशन में आप ट्यूशन ही हिंदी में लिखोगे. ठीक है, चलो जी, आई थिंक सो फार सो गुड, एंड वी हैव सक्सेसफुली रैप्ड अप दिस कैरिकेचर्स ऑफ प्रोनंसिएशन. सो गिव मी अ हाई फाइव बच्चा बाड़ी, एंड लेट्स नॉट हैव एनी फर्दर फिस्ट फाइट्स. Before signing off, let me just walk you through around some of the latest features on Unacademy. जैसे कि हमारा इमर्ज कॉम्पिटिशन है, जिसमें आप प्रैक्टिस कर सकते हो अपने CBSE टर्म 1 एग्जामिनेशन की लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न के थ्रू. फ्री लाइव मॉक टेस्ट्स हैं इसमें, टॉपर्स फीचर हैं Unacademy, सोशल मीडिया हैंडल्स पे आपको मिल जाएगा, ऑल इंडिया रैंकर्स डिसाइड होंगे, वीडियो सोल्यूशन सारे इंडिया के टॉप एजुकेटर्स के थ्रू प्रोवाइड कराया जा रहा है. सो व्हाट आर यू वेटिंग फॉर? आई मीन, यू शुड बी शोइंग योर प्रेजेंस, शुड बी शावरिंग योर लव टू द फुलेस्ट, है ना. अनअकैडमी प्लस के फीचर से भी वाकिफ होना रहेगा अब तो हमें. आप बेटा, इतना फिनोमिनल फीचर है, जिसमें हम लोग जो है लाइव क्लासेस अपने सहूलियत के हिसाब से लेते हैं. अनलिमिटेड कोर्सेज होता है सारे, हम एक्सेस कर सकते हैं सारे अनलिमिटेड कोर्सेज को. जितने भी टॉप एजुकेटर्स हैं ना, दे आर देयर अंडर दिस सिंगल अम्ब्रेला, अंडर दिस सिंगल प्लेटफॉर्म कॉल्ड अनअकैडमी. ब्रिलियंट एजुकेटर्स आर देयर. नाउ आपके रेगुलर डाउट क्लियरिंग सेशंस भी होते हैं यहाँ पे. बुक्स का कोई बैगेज नहीं है, एवरीथिंग इज़ बीइंग मेड अवेलेबल टू यू विद अ बाइट साइज चिप, वेर एन योर होल वर्ल्ड इज़ गेटिंग कंप्रेस्ड, कंडेंस्ड, सो टू स्पीक. प्रैक्टिस टेस्ट आपको अनअकैडमी भी प्रोवाइड कराएंगे और आपके एजुकेटर्स भी प्रोवाइड कराएंगे. सो देयर शैल बी नगेट्स ऑफ विजडम दैट यू शैल बी प्रोवाइडेड विथ. इसके अलावा वीकली मॉक टेस्ट सीरीज, लाइव क्विजेज, डेली MCQ, सब्जेक्टिव टेस्ट सीरीज, सब कुछ होगा यहाँ पे. प्राइसिंग भी काफ़ी नॉमिनल है, काफ़ी बजट फ्रेंडली है, इफ़ आई मे से. बिकॉज बेटा, आपने ना कुछ नहीं करना है यहाँ पे. इफ़ यू रियली लुक एट द नैरेटिव ऑफ इट, लुक
ऐड द एसेंस ऑफ इट, तो आपको इट बेयरली कॉस्ट यू 2500, 2500 आपको पर मंथ के बेसिस पे पड़ रहे हैं 3 मंथ्स के लिए. आपको अगर पैक लेना हो तो इनिशियल स्टार्टर्स पैक में आप जा सकते हो. ऑब्वियसली इट्स अ गेट गो थिंग दैट यू मस्ट बी बैटिंग योर आई अपॉन. अगर इफ़ यू आर समवन हु इज़ ऑलवेज लाइक हैबिचुअल ऑफ टेकिंग ट्यूशंस और कोचिंग क्लासेस, आईड मच रादर सजेस्ट यू टू गो फॉर दिस 24 मंथ्स वाला पैक फॉर 11th क्लास वाले स्टूडेंट्स एंड 12th क्लास वाला मंथ्स वाला पैक फॉर 12th क्लास स्टूडेंट्स ओनली, बिकॉज हेलो यू हैव ओनली दिस मच ऑफ टाइम लेफ्ट विद योर सेल्फ इन ऑर्डर टू इराडिकेट योर स्कूल सेमेस्टर्स एंड टर्मिनल एग्जामिनेशंस. तो 24 मंथ्स पे जैसे जैसे लाइक एज यू कीप ऑन अपग्रेडिंग योर प्लान्स ना, एक साथ आप इसकी हैबिट डाल लोगे सो इट बेरली कॉस्ट यू 1042 रुपीज़ पर मंथ, विच इज़ लाइक फॉर ऑल द सब्जेक्ट्स एंड ऑल गिवन द कंडीशन एंड ऑल द एम्यूनिटीज, इट्स लाइक नथिंग एज compared to the fees, the ransom amount that you pay at any offline coaching institute. So I think that it's a much better option and a much cheaper available thing to you, made provided to you by your educators. 12 months pe agar aap jana chaho, ye 12th class wale bachon ke liye, so it barely costs you 1250 per month. Obviously there is absolutely no pressure from your educator side or from an academy side, but howsoever way your parents' pocket allows you to fund or to help you in your academics, I think that you must utilize it to the fullest. Another major thing, like for an academy iconic subscription features wale bachon ke liye, it's an impeccably great feature for the ones who don't find, you know, attending classes in herd, who don't feel comfortable in attending classes and group sessions. So for personal coach and for personal training, जैसे gym में जाते हैं तो PT आपको provide करता है ना, personal training है, personal diet chart है, personal attention दी जा रही है, सब तरीके से यहाँ पे होगा. आपका weekly planner बनाया जाएगा, आपकी report दी जाएगी, आपका parental counseling sessions होंगे. स्टडी प्लानर जो है आपके ही बेसिस पे आपकी प्रोग्रेस रिपोर्ट को देखकर ही डिज़ाइन किया जाएगा. सो ऑल दी बेनिफिट्स अंडर अन अकेडमी इज बीइंग प्रोवाइडेड टू यू हियर. इसके प्राइसेस कुछ थोड़े से लाइक थोड़ा सा बफर है इसमें, थोड़ी सी ऑल्टरेशन है, बट डू नॉट फिजिट ऑन इट टू मच. अच्छा, हाउ कैन आई फॉरगेट, आई मीन जितने भी मैंने आपको पैक्स बताए ना उसमें सिर्फ यही प्राइसिंग नहीं है बेटा, मतलब इतना मत सोचना. उसके अलावा लाइक द कोड, माई कोड, योर एजुकेटर्स कोड, योर फेवरेट एजुकेटर्स कोड, निधि 01 कोड जो है ना वो यूबिक्यूटस रहेगा. इट शैल गेट अप्लाइड एंड इट शैल रिमेन कॉन्स्टेंट टू एनी ऑफ द फीचर्स विच यू मे गो फॉर. तो निधि 01 कोड अप्लाई करना, अवेल करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा बेटा आप लोग, ठीक है, ताकि आपको फ्लैट 10% ऑफ डिस्काउंट मिल जाए किसी भी बच्चे को. और 10% ऑफ डिस्काउंट अवेल करना, पेरेंट्स की हेल्प करना, अपने आप पे भी प्राउड फील करना, इट्स अनदर थिंग ऑल टुगेदर, इट्स अ सेपरेट थिंग. अनदर थिंग, अगर आपको कोई भी फीचर को फ्री में अनलॉक करना है देन डू नॉट फॉरगेट टू यूज़ माई इन्वाइट कोड विच इज़ निधि 01 एब्सोल्युटली. उसके बाद लाइक स्पेशल की क्लासेस हमारी संडे जल्द ही होने वाली है, सो जल्दी से स्पेशल क्लास की सारी लेटेस्ट अपडेट्स से वाकिफ होने के लिए जस्ट डू फॉलो मी. माई यूज़र नेम, माई टीचर्स यूज़र नेम इज़ निधि अरोरा-784. डू गिव मी अ फॉलो देयर एंड स्टे अपडेटेड विद ऑल ऑफ माई लेटेस्ट क्लासेस. ओके, पुराने सेशंस को भी आप देख सकते हो ताकि आपको पता चल जाए कि माजरा क्या है. अब स्पेशल में होता क्या, रियल टाइम इंटरेक्शन होती है, कोई हमारे पास बैगेज नहीं है इसमें, कोई हम लोग चार्ट्स और इमोजी यूज़ करते हैं. अनलाइक यूट्यूब वी डू नॉट हैव एनी टाइम बफर, वी गेट टू टॉक टू आर टीचर्स ऑन रियल टाइम बेसिस. आस्क, आप क्वेश्चन पूछ सकते हो क्वेश्चन टैब से, जैसे यहाँ पे मेंटी होता है वैसे ही अन अकेडमी स्पेशल पे लाइव पोल क्विजेज होती है, फटाफट से पोल्स आ जाते हैं, पोल लीडर बोर्ड के थ्रू आप कंपीट कर सकते हो अपने फ्रेंड्स के साथ, दैट्स इट. कुछ स्टेप्स हैं बेटा 11th 12th वालों के लिए ज्वाइन करने के लिए क्विज को, अन अकेडमी लर्निंग ऐप के थ्रू आपको पता चलेगा. ज्वाइन करो क्विज को, कोड डालो अपने एजुकेटर का. दीज आर सम ट्रिवियल स्टेप्स विच यू विल गेट टू नो आफ्टर यू इन्फॉर्म मी दैट मैम वी आर नाउ अ मेंबर ऑफ प्लस सब्सक्रिप्शन, काइंडली डू एनविसाज आर मेंटेलिटी और मेंटल एबिलिटी towards this plus quiz, then only I'll walk you through around the same. Special class का time table भाई पता कर लो अच्छे से, date time आपको Sunday. Special classes बेटा ना वैसे usually ad hoc basis पे होती है, जब भी अब next time होगी I'll inform you prior, you know, या beforehand obviously. कुछ नए नए अपकमिंग बैचेस आ रहे हैं, आपको फोकस करना है इन बैचेस पे, कॉमर्स, ह्यूमैनिटी, साइंसेज, लाइक जस्ट गिव इट आउट योर बेस्ट इज़ ऑल आई एड से. डू शावर योर
your presence in these sessions. Do show some love and you're good to go. Absolutely. ठीक है. Last but not least, don't forget to download the Unacademy Learning app, जो कि Google पे App Store दोनों पे मुफ्त में मौजूद है. Try out all the features for free and that's it for now. Thank you so much for joining in. Last but not least, don't forget to like, share and subscribe to Unacademy Scholars. Oh my god, it sounds surreal to be saying channel's name which has been changed lately. Earlier I would say don't forget to like, share and subscribe to Unacademy Schools UP Board. Now I am supposed to be saying another thing. I am supposed to alter my channel's name, but once an educator, always an educator. It doesn't really matter, and I am certain that my older students are gonna get back, are gonna rush to these classes in no real time. All right, with that said, thank you so much for joining in. You've been such lovely kids, you've been such great students, ideal students, so to speak. No, I'm just flattering you. No, actually you guys are. Honestly, thank you so much for joining in. I hope to see you again. I hope to barge into you. I hope to bite your heads off most definitely tomorrow or maybe day after. I mean, we'll just see. Okay, depends on my work priorities, but I'll see you. I am looking forward to hearing from you and to be seeing you in my upcoming sessions optimistically. Okay, with that said, bye bye, take care and have a good night. Bye.